क्या आपने कभी सोचा है कि झारखंड सिर्फ खनिजों का भंडार नहीं बल्कि संस्कृति, इतिहास और प्राकृतिक सुंदरता का गढ़ भी है। यहाँ के झरने, घने जंगल और पहाड़ इसे भारत के सबसे हरे भरे राज्यों में से एक बनाते हैं। झारखंड की आदिवासी संस्कृति इसकी आत्मा है। इनके लोक नृत्य, शिल्प और परंपराएं भारत की विरासत को संजोती है। झारखंड का धार्मिक महत्व भी विशाल है। बाबा बैद्यनाथ धाम भारत के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। आज झारखंड शिक्षा, तकनीक और स्टार्टअप्स में आगे बढ़ रहा है। युवाओं के सपनों को पंख मिल रहे हैं। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट भी कर दें।